हाँ सर, नहीं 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 सर, मैं 20 मिनट में पहुंच जाऊंगा, पक्का पक्का। अरे कहाँ जा रहे हो? आज रक्षाबंधन है। अरे प्लीज छोटी, मुझे लेट हो रहा है, मैं आकर बनवाता हूँ। जितने टाइम में ये घड़ी पहन रहे हो ना, उतने टाइम में राखी बन जाती। मैं बोल रहा हूँ ना, मैं आकर बनवा दूंगा। अरे बस 2 मिनट लगेगा, प्लीज बनवा लो। अरे बंधवा लो ना। जितने टाइम में लेस बांध रहे हो ना, उससे कम टाइम में ना मैं मेरी राखी बांध लेती हूँ। बनवा लो ना। अरे मेरी माँ, एक बार बोला ना, मैं आकर बनवाता हूँ। पक्का 2 मिनट से ज्यादा नहीं लूंगी। बाय। अरे बनवा लो प्लीज। अब तो रुक जाओ, 1 मिनट दो। अरे मेरी लिफ्ट आ गई है। 1 मिनट, ऊपर करो उसको। ये ले, बांध जल्दी ले से। यार। ये यहाँ देखा कितना टाइम लगा, खामखा चिल्ला रहे थे। जाओ अब। तेरे 1 मिनट के चक्कर में लिफ्ट चले गई। अब ये 20 माले पे 10 मिनट लेगी लिफ्ट आने के लिए, और मेरे को कहीं और होना था। तुझे मालूम है कितना इंपॉर्टेंट काम था मेरे को? अरे देखो लिफ्ट गिर गई। लिफ्ट में कोई है क्या? भाई कोई एम्बुलेंस को बुलाओ। वॉचमैन आ जल्दी। अरे भाई बुला लो कोई जल्दी से, देख लो। अरे तुम लोग क्या कर रहे हो यार? आओ ना यार। भैया भैया जल्दी आओ भैया। रक्षाबंधन सिर्फ बहनों की रक्षा नहीं करता, रिश्तों की रक्षा करता है। हैप्पी रक्षाबंधन।